आगे की बातें क्लियर। पूर्वोत्तर रेलवे यात्रियों की सुविधाओं को लेकर हमेशा तत्पर रहता है। ऐसे में कोरोना संक्रमण पर अंकुश के लिए रेलवे ने अहम बदलाव किए हैं। एक तो एसी कोच से पर्दे हटा दिए गए हैं, दूसरे अब 24 मार्च तक यात्रियों को ऑन डिमांड कंबल दिया जाएगा। इसके बाद अग्रिम व्यवस्था तक कंबल का वितरण पूरी तरह बंद कर दिया जाएगा। जरूरत पड़ने पर यात्रियों को अतिरिक्त चादर दी जाएगी। यात्रियों को दिक्कत ना हो, इसके लिए कोच का तापमान 25 डिग्री रखने का भी फैसला लिया गया है। इस संबंध में पूर्वोत्तर रेलवे के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी पंकज कुमार सिंह ने सिटी वन संवाददाता से बात करते हुए बताया, जैसे कि स्टेशनों पर पोस्टर बैनर के माध्यम से जागरूकता अभियान चलाया जा रहा है। ऑडियो एवं वीडियो के माध्यम से भी लोगों को जागरूक किया जा रहा है कि कोरोना से कैसे बचें, क्या करें, क्या ना करें। इसके साथ ही साथ जो रेलवे एम्प्लॉयज़ हैं उनकी ट्रेनिंग दी जा रही है उन्हें कि इन केस अगर कोरोना का कोई संक्रमित व्यक्ति मिलता है तो उसे कैसे टैकल करना है। जो हमारे रेल यात्री हैं उनको डॉक्टर की टीम द्वारा लगातार काउंसिल किया जा रहा है कि कैसे अपना बचाव कर सकते हैं कोरोना के अगेंस्ट। इसके साथ एक नया जो अभी रेलवे ने डिसीजन लिया है कि जो एसी कोचेज हैं उनमें से कंबल और पर्दे हटाए जाने का निर्णय लिया गया है, जबकि चादरें और पिलो एंड पिलो कवर, तौलिया, ये सब चीज़ें एज इट इज़ जैसे मिलती थी मिलती रहेंगी। स्टेशनों पर साफ सफाई पहले से ही चल रही थी, अभी सैनिटाइजेशन किया जा रहा है, चाहे वो एस्केलेटर एरिया हो, लिफ्ट एरिया हो, कोचेज हो हमारे, तो हर जगह जो परिसर है वहाँ पे फ्यूमिगेशन किया जा रहा है। तो रेलवे पूरी तरीके से सतर्क है और लगातार लोगों को जागरूक कर रही है कि कोरोना से बचाव के लिए क्या करें। सर, अगर रेलवे के यात्री सफर पर निकले तो किन तरह की सावधानियां बरतें, क्या कहना चाहेंगे? अगर आप सफ़र पे निकल रहे हैं और अगर आप एसी यात्री हैं, एसी कोच में जाना है, तो कृपया अपने साथ अपना कंबल या शॉल जो भी आवश्यक समझें लेकर जाएं। साथ ही साथ बाकी यात्रियों से मेरा अनुरोध है कि जिनको प्रॉब्लम है, अगर किसी को छींक आ रही है, खांसी है या फीवर लग रहा है, तो ऐसे में वो मास्क यूज़ करें। अदरवाइज जनरल यात्रियों के लिए इस तरह का कोई कुछ भी यूज करने की आवश्यकता नहीं है। और समय समय पर हाथ धोएं, साफ सफाई का ख्याल रखें। जो रेलवे साफ सफाई स्वच्छता आपको दे रही है। कोरोना वायरस